السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم بھائیو بزرگو دوستو بہت سارے دوستوں کا یہ تقاضا تھا کہ مفتی صاحب تھوڑا اپنے سفر نامے پہ روشنی ڈالیے تاکہ ہم لوگوں کو بھی رہبری ملے رہنمائی ملے تو میں نے سوچا کہ چلو ویڈیوز تو میں نے دو چار ڈال دیا ہوں چینل پہ لیکن پھر بھی میں ایک مرتبہ آپ لوگوں کے سامنے بھی میرے سفر کا مذاکرہ کرتا ہوں تاکہ آپ بھی کسی ملک میں جاؤ تو جانے سے پہلے پوری تیاری کر کے جاؤ تاکہ آپ کو کسی قسم کی دقت نہ رہے تکلیف نہ رہے پرابلمس نہ آئے تو اس لیے میں آج آپ کو تھوڑی سی اس کے بارے میں معلومات اور انفارمیشن دوں گا کہ آپ کبھی بھی کسی ملک کا سفر کر رہے ہو تو کیا کیا احتیاطیں آپ نے برتنا چاہیے ابھی جیسے مثال کے طور پہ میں ساؤتھ کوریا سے واپس لوٹا ہوں تو میرا جو سفر ہے یہ تیسری مرتبہ وہاں کا سفر تھا اور چونکہ ہم وہاں کی جو آرگنائزیشن ہے اس کے ساتھ میں پچھلے 2016 سے کام کرتے آ رہے ہیں تو ہر سال وہ لوگ دعوت دیتے ہیں کورونا کی وجہ سے درمیان کے حصے میں ہمارا وہاں کا سفر نہیں ہو سکا کیونکہ وہ ملک سب سے اخیر میں ساؤتھ کوریا اور چائنا یہ ملک ابھی 2022 کے اخیر کے اندر ان لوگوں نے اپنے دروازے پوری دنیا کے لیے کھولے اور اعلان کیا کہ بھائی اب ہم پوری طرح سے اوپن ہو چکے ہیں ساری پابندیاں انہوں نے جو کورونا کی تھی سب سے اخیر میں چائنا نے ہٹایا یعنی شروعات بھی چائنا سے ہوئی اور اختتام بھی چائنا سے ہوا تو اس مرتبہ جو ہے دوبارہ سے ان لوگوں نے اپنے یہاں پہ وہ جو پیس ورلڈ سمٹ اسے کہا جاتا ہے واپس سے اس کا انعقاد کیا اب مجھے دعوت نامہ جو ملا تو صرف ایک مہینے کا وقت باقی تھا یعنی ہماری روانگی یہاں سے 15 سپٹمبر کو ہونے والی تھی کچھ 16-17 اگست کو مجھے ان کا ای میل ملا جس میں سارے ڈاکیومنٹس اور انویٹیشن لیٹر وغیرہ ساری چیزیں تھیں تو میں نے ان کو رپلائی بھی کیا میں بولا یار کم سے کم 2 مہینے پہلے اگر آپ مجھے یہ سارے ڈیٹیلز بھیجتے تو میں تھوڑا سا ویزا وغیرہ کی تیاری جو ہے آسانی کے ساتھ میں کر سکتا تھا کیونکہ وقت بہت کم ہے اب اتنے تنگ وقت کے اندر اپنی تیاری میں کیسے کروں تو انہوں نے کہا کہ پہلا تو ہمارا پروگرام کا ارادہ ہی نہیں تھا لیکن پھر ہمارے بھی مشورے میں یہ طے ہوا کہ کافی لمبا گیپ ہو چکا ہے اس لیے اس مرتبہ جو ہے لوگوں کو انویٹیشن دے دیتے ہیں جو آ گئے چھوٹا پروگرام کریں گے جو جیسے ہمارے یہاں پہ عمومی اجتماع ہوتے ہیں بڑے بڑے پنڈال لگا کے جو ہے میدان کے اندر ویسا نہیں کریں گے یہ مختصر کریں گے ہوٹل کا جو کانفرنس روم ہے اسی میں کریں گے کیونکہ اس سے پہلے 2 مرتبہ میں گیا تھا تو پروگرام اسٹیڈیم میں ہوتا تھا وہاں کا اولمپک اسٹیڈیم ہے وہاں پہ بھی بڑے بڑے اسٹیڈیم بنے ہوئے ہیں ہزاروں لوگ آتے تھے اس کے اندر بولے ابھی ویسا نہیں کریں گے عام پبلک کو بلانا ہی نہیں ہے یہ خصوصی اجتماع رہے گا ہم نے بولے چلو ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے فوراً میں اپنے تیاری میں لگ گیا اب چونکہ سب سے پہلی مرتبہ 2017 میں جب میں گیا تھا تو میں نے خود نے ممبئی جا کر ویزا کے لیے اپلائی کیا تھا اب مجھے پتہ ہی نہیں تھا ڈاکیومنٹس کی پوری لسٹ جو ہے وہ میں ویسے جتنا میرے سمجھ میں آیا وہ لے کر گیا تھا مگر انہوں نے ممبئی والوں نے جو ہے مجھے واپس سے ایک دوسری لسٹ دیے یہ بھی چاہیے یہ بھی چاہیے یہ بھی چاہیے اور ایک کورنگ لیٹر چاہیے مجھے کورنگ لیٹر بھی پتہ نہیں تھا جب پھر میں واپس آیا اب وہ میری ایک دن کی چھٹی چلی گئی اور میرے کام کا مسئلہ ایسا ہے کہ ایک دن اگر میں اس طرح سے چھٹی لیتا ہوں تو تقریباً 6 سے 6,500 روپے کا میرا نقصان ہوتا ہے وجہ اس کی یہ ہے کہ میری چھٹیاں پوری ختم ہو چکی تھیں میرے پاس میں چھٹیاں ہی نہیں بچی ہوئی تھیں اب اگر آپ کو لیو لینا ہے تو پیڈ لیو لو تنخواہ کٹیں گی آپ کی اب میں واپس آیا پونے کو واپس سے میں نے جو ہے پھر پورے ڈاکیومنٹس وغیرہ کی لسٹ بنایا دوسرے دن میں وہ پورے ڈاکیومنٹس کے کام میں لگا بینک میں گیا اپنا 6 مہینے کا اسٹیٹمنٹ میں نے آن لائن نکالا تھا انہوں نے بولے وہ نہیں چلے گا بینک میں جا کے لینا پڑے گا جس پہ اسٹیمپ وغیرہ ہمارا ہوا ہو اور ان کے سگنیچر ہو پھر ویسا مجھے جو ہے 6 مہینے کا اسٹیٹمنٹ لینا پڑا واپس سے سارے ڈاکیومنٹس جوڑنا پڑے وہ پورا جوڑنے جمانے کے بعد میں پھر میں دوسری مرتبہ جو ہے تیسرے دن واپس گیا پھر وہ ایک دن کی چھٹی لینا پڑی پھر واپس سے میرا 6 سے 6,500 روپے کا نقصان اور وہاں جانے کے بعد میں وہ میں نے پورا سبمیشن وغیرہ کر دیا اور ہمارے حذیفہ بھائی جو ابھی اس مرتبہ پورا دن میرے ساتھ میں تھے میں نے انہی کے پاس میں وہ پاوتی دیا میں بولا یار حذیفہ بھائی اب پاسپورٹ تم کلیکٹ کر لینا اور تمہارے پاس میں ہی رکھنا
अब मैं नहीं आऊँगा, मैं बोला पासपोर्ट लेने के लिए। अब देखो वो जो कमबख्त था उसके अंदर, अभी वो काम करने के लिए नहीं है, उस टाइम पे था वो एक डेढ़ शाना होशियार। मेरे पासपोर्ट पे वीज़ा लग गया, हुज़ैफ़ा भाई गए लेने के लिए, जो डेट उस पर दी गई थी। वो उनको बोलता है कि नहीं, हम उन्हीं के हाथ में देंगे, उन्हीं को हैंड ओवर करेंगे जिन्होंने यहाँ सबमिशन किया हुआ है। हालांकि ये रूल आम आपका जो है टूर एजेंटों के लिए नहीं है, यानी जो ट्रैवल्स एजेंट होते हैं वहाँ पे, वो लोग 10-10, 15-15, 20-20 पासपोर्ट लेके आते हैं दूसरों के, वो देते भी है और पावती बता के जो है वापस भी लेते हैं। अब ये मेरा इंडिविजुअल था, हुज़ैफ़ा भाई ने बोले यार ऐसा ऐसा मसला है, तुमको आना पड़ेगा। फिर वापस मुझे एक दिन की छुट्टी लेना पड़ी, फिर मेरा वो 6 से 6,500 का नुकसान, फिर मुझे जाना पड़ा सिर्फ 2 मिनट के काम के लिए। मैं उसको मिला, उसने मेरा चेहरा देखा, पासपोर्ट देने लगा, तो फिर मैंने उसको पूछा, मैं बोला यार ये हमारे भाई है, ये भी आए थे पावती लेके, तुमने दिए नहीं उनके पास, मुझे छुट्टी लेके दूसरे शहर से, अच्छा मेरा जाने आने का जो खर्चा है वो अलग और जाने आने की जो तकलीफ़ है वो अलग। तो वो मुझे बोलने लगा, बोले नहीं यहाँ पे जितने भी लोग वीज़ा को अप्लाई करते हैं ना, वो सब एजेंटों के थ्रू करते हैं, तुम अकेले ही आए, बोले खुद के पेपर लेके, खुद के डॉक्यूमेंट्स लेके। तो मैं बोला भाई हमको मालूम ही नहीं है तुम्हारे ऑथोराइज एजेंट्स कौन कौन हैं, पता रहता तो उनके पास अप्लाई करते थे। खैर उसका असल मकसद ये था कि जो लोग एजेंट्स के थ्रू अप्लाई करते हैं तो ये लोग उनको एक्सप्रेस में अप्लाई करने लगाते हैं, यानी जहाँ पे आपकी फ़ीस, देखो उनकी फ़ीस है सिर्फ 3,000 रुपये, लेकिन एक्सप्रेस में अगर आप करते हैं तो वो कुछ 5,000 रुपये हो जाती है, 4,500 या 5,000 रुपये, बस उतने से के लिए एक आदमी को इतनी तकलीफ़ ये लोग दे रहे हैं, और फिर बोले तुम उसके थ्रू अप्लाई करो। मैंने कहा कोई बात नहीं है भाई, अब आइंदा से हम ऐसा ही करेंगे। अब फिर अगला साल जो था उसके बाद का, तो मैंने जो है एक टूर एंड ट्रैवल्स एजेंट, यानी वो भी जो है वीज़ा का ही काम करती है, कंपनी है वो पूरी, VFX नहीं है, क्योंकि VFS जो है हमारा पुणे का जो VFS है उनका मुंबई कोरियन कॉन्सुलेट से एग्रीमेंट नहीं है। हाँ दिल्ली वाले, कोलकाता वाले, यानी जो नॉर्थ इंडिया वाले हैं और जो कोलकाता चेन्नई वगैरह है वहाँ वो VFS से अप्लाई कर सकते हैं कोरिया के वीज़ा के लिए, लेकिन पुणे वाले नहीं कर सकते हैं, उनको दूसरा कोई और देखना है, ये एक प्रॉब्लम है। वरना VFS जो है ना वाकई में भी उनकी सर्विस बहुत अच्छी है, मैंने और दूसरे कई मुल्कों के लिए VFS के थ्रू वीज़ा के लिए अप्लाई किया था, बेचारों ने मेरे घर तक मेरा पासपोर्ट ला कर दिए थे वीज़ा के साथ। तो पता चला कि इनका VFS से कॉन्टेक्ट ही नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है। तो फिर हमने तलाश किए दूसरा और कोई है क्या भाई, तो पता चला एक तीसरी और एक कंपनी है जिनका इनके साथ में एग्रीमेंट है। फिर मैंने उनके पास जाके सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह यहाँ का यहीं दिया, मैं बोला अपना मुंबई जाना आना बच जाएगा। फिर उन्होंने वो सारी चीज़ें लिए, मुंबई को गए और फिर मुझे जो है वीज़ा वगैरह लाने के बाद घर पे पासपोर्ट ला के दिए, तो मुझे भी बड़ी खुशी हुई। मैंने कहा यार इन्होंने 2-3 हज़ार रुपये ज़्यादा लिए, मगर अपना काम तो बच गया ना, क्योंकि पिछले साल 18,000 रुपये तो अपने खाली तनख्वाह के कट गए थे, और जाने आने की तकलीफ़ अलग और जाने आने का खर्चा अलग, उससे तो ये अच्छा है। तो वो मेरा उनका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। अब इस मर्तबा भी मैंने वही किया, वही लोगों को जिन लोगों के थ्रू मैंने इससे पहले अप्लाई किया था उन्हीं लोगों को मैंने ये कहा, मैं बोला भाई मुझे इस मर्तबा और अप्लाई करना है, और जो पैसे वैसे थे वो सारे उनको दिया, पासपोर्ट भी दिया, डॉक्यूमेंट्स भी दिया। अब बाद में पता चला कि ये कंपनी और उनका भी अभी एग्रीमेंट ख़त्म हो चुका है, इन्होंने हमारे डॉक्यूमेंट्स तो ले लिए, पासपोर्ट तो ले लिए, और इन्होंने किसी और दूसरे एजेंट को दिए, बम्बई वाले को। अब वो जो बम्बई वाला था उसने हमारे सारे डॉक्यूमेंट्स लेके उसने वहाँ ले जाके सबमिशन किया, और उसने उसमें खा गया हमारे 8 दिन, यानी ये सारी प्रोसेसिंग में इनसे उनको और उनसे वहाँ पे जाने को, तो इसमें काफ़ी दिक्कत हो गई। तो मैं आपको क्यों सुना रहा हूँ ये सारी चीज़ें, ये मैं आपको इसलिए सुना रहा हूँ ताकि आप भी दुनिया के किसी भी मुल्क के वीज़ा के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हो तो पहले तहकीक करो आपके अपने शहर से, जैसे पुणे वाले हैं, अब पुणे को लग के जो अतराफ में जितने अजला है पुणे के, जैसे अहमदनगर है, सातारा सांगली है, ये सारे ज़िलों के लिए पुणे के अंदर जो है ना VFS एक ऐसा वीज़ा का जो है एक ऐसा, यानी एक मरकज़ है या एक ऐसा सेंटर है
जहाँ से आप दुनिया के किसी भी मुल्क के लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन तहकीक करो कि वो एजेंट का उस कॉन्सुलेट के साथ में VFS का, उनकी वेबसाइट पे आप जाएंगे तो सब पता चल जाएगा आपको। एक चीज़ तो ये है, दूसरी चीज़ अप्लाई करने से पहले उन्हीं की वेबसाइट पे डॉक्यूमेंट्स पूरे लिखे हुए होते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। वो डॉक्यूमेंट्स में एक डॉक्यूमेंट भी कम मत रखो, प्रॉपरली वो सारे डॉक्यूमेंट्स आप अपने पहले से तैयार रखो। तीसरी चीज़ उसमें लिखा हुआ होता है प्रोसेसिंग टाइम 10 दिनों का, तो वो 10 दिनों का नहीं पकड़ना है आपको, वो पकड़ना है 16 दिनों का, 10 के आगे 4 और पीछे 4, ये याद रखो मेरी बात। वो 10 दिन जो होते हैं ना, वो 10 दिन वो होते हैं जो वर्किंग डेज होते हैं, मंडे टू फ्राइडे, वो 10 दिन होते हैं। उसके आगे पीछे जो शनिचर इतवार आ रहा है, आपके 4 शनिचर इतवार आ रहे हैं, वो 4 दिन आ रहे हैं, वो उसके अंदर आपके नहीं पकड़े जाएंगे। अगर आप वो भी पकड़ोगे तो फिर तकलीफ़ हो जाएंगी आपको, तो ये याद रखो। और यही प्रॉब्लम हमारा इस मर्तबा हुआ, जो मैंने आपको बताया कि हमने जो अप्लाई किए थे, हमने उनको, हमने तो वक्त से पहले दे दिए, लेकिन उन्होंने वहाँ पे अप्लाई करने में ताखीर किए, तो वो ताखीर आपको ना हो, इसलिए मैं ये डिटेल्स बता रहा हूँ कि हमसे जो मिस्टेक हुई कि हमने पहले जिसके पास 18 में दिए थे, 2018 में, हमको लगा अभी भी उसका उनका कॉन्ट्रैक्ट है, मगर पता चला कि इनका कॉन्ट्रैक्ट अब ख़त्म हो गया फिर जिसका है। तो आप ये तहकीक करो, अगर आपको किसी ऐसे मुल्क के लिए अप्लाई करना है, साउथ कोरिया वगैरह जैसे, जिस एजेंट को उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है, आप उसी के पास में अप्लाई करो। और वो मुल्क, जिन मुल्कों के अंदर आपको वीज़ा अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, अभी मैं आपको बता देता हूँ, इंडिया को तकरीबन 60 मुल्क ऐसे हैं दुनिया के जहाँ पे आपको या तो ऑनलाइन वीज़ा मिलता है या तो वीज़ा ऑन अराइवल मिलता है। वो मुल्कों के लिए आपको अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं, वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ। तो अब हमने जो भाई साहब, यानी हमारी प्रोसेसिंग चल रही है और मैंने टिकट वगैरह सब कुछ निकाल के उनको दे दिए हुए हैं, और टिकट है हमारा 15 तारीख का, और यहाँ पे जो है 13 तारीख हो चुकी है, बुध का दिन था वो, तब तक हमारा जो है, हमारा पासपोर्ट वहीं पे था कॉन्सुलेट के अंदर ही, उन्होंने पासपोर्ट ही नहीं दिए, हमारा वीज़ा ही नहीं लगा उसके ऊपर तब तक। तब मैं परेशान हो गया, फिर मैंने हमारी साउथ कोरियन टीम को कहा, मैं बोला भाई मसला ऐसा ऐसा है, तो उन लोगों ने कहा कि आप एक काम करो, खुद कॉन्सुलेट में चले जाओ कल, हम यहाँ से उन लोगों को कम्युनिकेट करते हैं और आप वहीं बैठे रहो, वो दे देंगे बोले आपको एक दिन के अंदर ही। फिर भी मैंने एहतियातन क्या किया, अब मैं आपको बताता हूँ। मैंने, चूँकि मेरा जो टिकट था वो सबसे, मेरी आदत है मैं सस्ते से सस्ता टिकट बुक करता हूँ, तो मैंने क्या किया था, वेत जेट एयर, ये एकदम सस्ती एयरलाइन है, यानी मैं आपको बता दूँ कि ये सारे जो एशियन मुल्क है, जैसे मलेशिया है, इंडोनेशिया है, थाईलैंड है, कंबोडिया है, लाओस है, वियतनाम है, ये पूरे खित्ते के अंदर उनकी अपनी कुछ प्राइवेट एयरलाइंस है, उसमें चाइना कोरिया को भी आप ले सकते हो, जैसे एयर एशिया है, जैसे ये वेत जेट एयर है, ये सारी वो एयरलाइंस है। अगर आप देखोगे बाज़ औक़ात इनका टिकट आपको हमारे इंडिया में राजधानी एक्सप्रेस से भी सस्ता मिलेगा, ये इतने सस्ते है। एयर एशिया का एक ज़माने में एक ऑफ़र जो है ना उसका आया करता था, यानी वो लोग एक पीरियड का ऑफ़र निकालते थे, 6 महीने पहले बुकिंग करो तो आपको 2-2 हज़ार रुपये में टिकट मिल जाते थे। लेकिन अभी उन्होंने क्या किए, वो पूरा जो है ना, गवर्नमेंट ने उन पर पाबंदी लगाई, हमारी अपनी जो एयरलाइन कंपनियां हैं उन्होंने उस पर ऑब्जेक्शन लिया कि इससे हमारे कारोबार पे इम्पैक्ट पड़ रहा है, कि अपनी जो डोमेस्टिक कंपनियां हैं, इंडिगो है, स्पाइस जेट है, और गो फर्स्ट है, और विस्तारा वगैरह है, ये लोगों के कारोबार पर असर पड़ रहा है, और ये बाहर की कंपनी है, और वह ऐसे ऑफ़र निकाल के सब लोग उन्हीं पर बुकिंग कर रहे हैं, तो वो ऑफ़र पे अभी पाबंदी लगी हुई है, तो वो ऑफ़र ही नज़र नहीं आते अभी। तो ये जो कंपनियां हैं, ये जो एयरलाइंस है ना, ये लोग आपको खाना वाना कुछ नहीं देते। अभी मैं जो एयरलाइन में गया उसमें पानी भी पैसों से ख़रीद के लेना पड़ता था, लेकिन अच्छी चीज़ ये थी कि सस्ता टिकट था आपके लिए। तो मैंने तलाश किया, मैं बोला सस्ते से सस्ता, तो ये टिकट मुझे मिला सिर्फ 10 हज़ार रुपये में, मुंबई से सोल तक, सोल यानी सियोल जिसे हम लोग कहते हैं, साउथ कोरिया का कैपिटल, इंचान सिटी तक,
इंचैन के अंदर वहाँ का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। तो मैंने क्या किया कि ये डायरेक्ट मुंबई से जो है वहाँ तक के लिए तो था नहीं एयरलाइन, यानी वहाँ तक के लिए तो फ़्लाइट थी नहीं, ये फ़्लाइट जाती थी वियतनाम की राजधानी हनोई तक, और फिर वहाँ से आपको बदलना पड़ता था, यानी वहाँ से वो आपको वहाँ पे आपको रुकना पड़ता था 5-6 घंटे, 10-12 घंटे, इस तरह से उसमें अलग अलग फ़्लाइट्स थी। अब मैं जब बुक कर रहा था तो मुझे जो है ले ओवर मिला हनोई के एयरपोर्ट पे 17 घंटे का, यानी मुंबई से रात में 11:30 बजे बैठकर फज्र के वक्त में हनोई उतरना है, और उसके बाद फिर वहाँ रात में 11:30 तक बैठना है, यानी वहाँ दूसरी फ़्लाइट, फिर वापस दूसरे दिन रात में 11:30 बजे, यानी 36 घंटे का हमारा टोटल सफ़र हो रहा था। तो मैंने क्या किया, मैंने कहा कि भाई मुंबई जाने से पहले जो मेरा अभी पासपोर्ट वगैरह कोरियन कॉन्सुलेट के अंदर फंसा हुआ था, मैंने कहा कि भाई एक काम करते हैं, क्योंकि छुट्टी तो मैंने कंपनी की ले ही लिया हुआ हूँ 15 दिनों की, और अपना जो प्लेन है वो वियतनाम से होते हुए जाने वाला है, 17 घंटे का ले ओवर है, तो एक काम करते हैं ना कि वियतनाम का भी वीज़ा ले लेते हैं। और वियतनाम का वीज़ा मिलता है आपको ऑनलाइन, 6 महीने के वीज़ा के लिए मैंने ऑनलाइन अप्लाई किया, उसका पेमेंट किया, और 2 दिनों के बाद में मेरा वीज़ा आ गया। क्योंकि मुझे जो है, मैं बोला अभी अपन ने 15 दिन की छुट्टी ले लिए और मुंबई सारा सामान लेके जा रहे हैं, और वहाँ अगर साउथ कोरिया का वीज़ा नहीं मिला और वहाँ से अपने को अगर वापस आना पड़ा तो ये तो अपने लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत की बात हो जाएगी। फिर वो वैसा ही होगा जैसे आपने बहुत सारे गाँव में हाजियों का देखे होंगे, बेचारे टूर एंड ट्रैवल्स से बहुत सारे बुकिंग जो करने वाले होते हैं उनको वो लोग बोलते हैं कि आपका वीज़ा आ रहा है, आप बम्बई आ जाइए। अब ये पूरे गांव में रिश्तेदारों की दावत खा के चले जाते हैं, इनकी गुलपोशी हो जाती है। बम्बई में गए, आज वीज़ा आ रहा है, कल आ रहा है, परसों आ रहा है, 3 दिन हो गए, 4 दिन हो गए, 5 दिन हो गए, और उसके बाद पता चला कि भाई आपका वीज़ा ही नहीं आया, और फिर आपको बम्बई एयरपोर्ट से गाँव वापस आना पड़ता है। तो वो काफ़ी शर्मिंदगी वाला मामला होता है, क्योंकि जितने लोगों की आपने दावत खाई हुई होती है, हर आदमी यह उम्मीद रखता है कि भाई हाजी साहब कम से कम आते टाइम पे मेरे लिए एक जानमाज़ तस्बीह और मुसल्ला ज़रूर लेकर आएंगे, मगर हाजी साहब गए ही नहीं, बम्बई से ही हाजी साहब आ गए वापस। तो वो काफ़ी शर्मिंदगी वाली बात होती है। तो मैंने अपने दिल में ये कहा, मैंने कहा अरे अल्लाह, साउथ कोरिया तो दावत के मकसद से जा रहे हैं, नहीं साउथ कोरिया, चलो एक काम करते हैं, वियतनाम अगर साउथ कोरिया का वीज़ा नहीं भी मिलता है तो अपन अपना पासपोर्ट ले लेंगे कॉन्सुलेट जाके, वीज़ा अपन वियतनाम का ले लेते हैं, और वहाँ जाके जो है मैंने फिर वहाँ की स्टडी किया तो पता चला कि पूरा मुल्क जो है इस तरीके से ऊपर से नीचे तक जो है इसका नक्शा ऐसा बना हुआ है कि मैं जो हनोई जा रहा हूँ वो मुल्क का एकदम नॉर्थ है, वहाँ से लेके साउथ तक। मैंने कहा कि वहाँ जाकर देखेंगे वहाँ के, वहाँ दीन का माहौल कैसा है, वहाँ जो है दीनी, वहाँ के मुसलमानों के अहवाल कैसे हैं, वहाँ मस्जिदें कैसी है, मदारिस कैसे है, और उसके अलावा उस मुल्क के अंदर बहुत बड़ी जंग हुई हुई है अमेरिका के साथ में, तो ये छोटा सा मुल्क इसने अमेरिका को हराया हुआ है। अमेरिका में आज भी वियतनाम वॉर जो है, जो ख़ानदान वियतनाम वॉर से मुतासिर मिलेगा उसके घर वालों को जो जॉब के अंदर जो है उनको पहले प्रेफरेंस दिया जाता है। हर जगह पे आप जॉब के लिए जब अप्लाई करते हो तो उसमें बाज़ाब्ता एक ऑप्शन होता है कि आपके फैमिली का कोई मेंबर जो है वो वियतनाम वॉर से मुतासिर है क्या, आप सोच सकते हैं। तो मेरे जहन में वो भी एक नक्शा था, मैं बोला एक ऐसा मुल्क जिस मुल्क के अंदर जिसने अमेरिका को हराया, कुछ ख़ास बात तो होगी, आज भी वहाँ पर बहुत सारी सुरंगें वगैरह बहुत सारी चीज़ें बनी हुई है। तो मेरे जहन में वही था, अपने को वो बम्बई में जाके हज करके गाँव को वापस नहीं जाना है, इससे बेहतर ये है एक बार बम्बई को आ गए ना, आप भले कहीं की भी गाड़ी मिलो, अपने को अपना सफ़र 15 दिन तो इधर ही पूरे करके रखना है। जैसे वो हमारे उस्ताद मोहतरम एक वाकया सुनाते थे, बोले 2 लोग बम्बई गए और उनका जहाज़ छूट गया, अब वो बम्बई में ही घूमते रहे जब तक के हाजी लोग वापस नहीं आ जाते। अब जब वो हाजी लोग वापस आ गए तो ये दोनों एक दूसरे को बोलने लगे, बोले यार अपन ने तो हज किया ही नहीं, तो फिर अब गांव में जाके क्या करेंगे, तो बोले तूने मुझे हाजी साहब बोलना, मैं तुझे हाजी साहब बोलूँगा, मन तुरा हाजी बगो यम तू मुरा हाजी बगो। दोनों एक दूसरे को हाजी साहब बोलते रहेंगे, गांव वाले भी हाजी साहब बोलेंगे। तो मैं बोला अपने को वैसा करना ही नहीं है,
बम्बई जा रहे हैं अपना बैग लेके, वो वापस जाना ही नहीं है भले बम्बई में 15 दिन रहने की ज़रूरत पड़े। तो इसके उससे बेहतर ये है पासपोर्ट लो और टिकट तो है अपना, क्योंकि ये ज़ाय और बर्बाद हो जाएगा तो बर्बाद क्यों होने देना है उसको। कम से कम वियतनाम जाने तक का टिकट तो है अपने पास में, वो आगे का टिकट देखेंगे, वहीं जाके एयरपोर्ट पे एयरलाइन कंपनी वालों से बात करेंगे। तो इस तरीके से मैंने फिर कॉन्सुलेट में मैं यही नीयत से गया, मैं बोला आप मुझे तुम्हारा वीज़ा नहीं चाहिए, हमारा पासपोर्ट हमको वापस दे दो बस। दूसरे दिन जो हुज़ैफ़ा भाई को साथ में लेकर गया मैं, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, वो बहुत मेहनत की है उन्होंने भी साथ में, वो थे बोल के मेरे सारे काम आसान हुए। पहले हम वो एजेंट के ऑफिस में गए, उसने कहा कि हमारा बंदा कॉन्सुलेट में बैठा हुआ है। मैंने कहा ठीक है, हम भी कॉन्सुलेट में जाते हैं। उसने बोला नहीं नहीं तुम लोग गए तो कॉन्सुलेट वालों पे बैड इम्प्रेशन पड़ेगा। मैं बोला ऐसा कैसा बैड इम्प्रेशन पड़ेगा भाई, हमारा पासपोर्ट वहाँ अटका हुआ है, ठीक है ना, कॉन्सुलेट वालों को बोल दो हमको वीज़ा नहीं चाहिए तुम्हारा, तुम हमारा पासपोर्ट तो दे दो, वीज़ा ऑलरेडी हमने एक दूसरे मुल्क का लेके रखा हुआ है, वो भी 6 महीने का, वो भी मल्टीपल इंट्री, यानी अभी भी मेरे पास में वो वीज़ा है, कभी भी जा सकता हूँ मैं वहाँ पे वापस से, यानी कितनी भी मर्तबा 6 महीने के दरमियान में। खैर अल्लाह का एहसान यह हो गया कि हमारी जो साउथ कोरिया की टीम थी वो लगी हुई थी काम के अंदर, मैं उनको अपडेट देता रहा, मैं बोला भाई कुछ खरा दिख रहा नहीं यहाँ पे। खैर फिर अल्हम्दुलिल्लाह वो वीज़ा लग गया, मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह, और वो मिलने के बाद में जो है फिर उसके बाद अल्लाह के फजल व करम से हमने अपना सफ़र आगे बढ़ाया। तो साउथ कोरियन कॉन्सुलेट से निकलने के बाद में जुमा की नमाज़ हम लोग पढ़ चुके थे अल्हम्दुलिल्लाह, फिर हुज़ैफ़ा भाई के साथ में दोपहर का खाना हुआ, मुझे बड़ी खुशी हुई, इत्मीनान हुआ, मैंने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। मैंने कहा कि अय अल्लाह ये वीज़ा मिलना ऐसा ही है, क्योंकि बहुत बड़े मकसद को लेकर हम वहाँ पे जा रहे हैं और बहुत सारे लोगों से मुलाकात होंगी और बहुत सारे लोगों पे हम ऑनलाइन इतने दिनों तक मेहनत करते रहे, उनके बहुत सारे सवाल थे, जब मुलाकात होंगी तो फिर उनसे इन सारे मसले मसाइलों पर बात होंगी, और अगर ये वीज़ा नहीं मिलता तो फिर हमारा आगे की जो हमारी पूरी प्रोसेसिंग है और इतने महीनों और दिनों और सालों की जो मेहनत है वो तो हमारी ज़ाय और बर्बाद हो जाती थी, लेकिन अल्लाह का एहसान हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो आगे का सफ़र मैंने कैसे किया, मुंबई एयरपोर्ट पहुंचने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बेहतरीन थी वो फ़्लाइट जो मैंने वेत जेट एयर आपको जो बताया ना, 10,000 रुपये में मैंने जिसका टिकट बुक किया था, उसमें पानी वानी कुछ नहीं देते वो फ्री में, उसके अंदर सिर्फ आपको एक सीट देते हैं बैठने के लिए, आप जाके वहाँ पर बैठ जाइए, आप अपने सीट पे बैठे। लेकिन एयरलाइन इतनी बेहतरीन थी, वो प्लेन जो है ना बहुत बड़ा था वो, यानी ऐसा नहीं है कि छोटा मोटा प्लेन था, बहुत बड़ा प्लेन था वो और बहुत लोग बैठे हुए थे उसके अंदर। मुझे ये चीज़ भी अच्छी लगी, मुझे क्या लगा, मैं बोला वियतनाम का एयरलाइन है तो ऐसे ही होगा अपना स्पाइस जेट के अंदर टाटा 407 की तरह से, मगर वो वैसा नहीं था, माशाल्लाह एकदम बेहतरीन था वो। तो आराम से इत्मीनान से हम बैठे जाके वहाँ पे, सफ़र मेरा बेहतरीन गुज़रा, मैं तो सो गया अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन तरीके से, क्योंकि खाना वाना मैंने मुंबई एयरपोर्ट के ऊपर ही लाउंज के अंदर खा लिया था, और उसके बाद में आराम से इत्मीनान से 11:30 बजे जब मैं बैठा तो फजर के वक्त में मैं हनोई के एयरपोर्ट के ऊपर उतरा। इतना अच्छा लगा मुझे, और वहाँ उतरने के बाद में चूँकि मेरे पास में ऑलरेडी मैंने 6 महीने का वहाँ का वीज़ा लिया हुआ है, मैं बोला एयरपोर्ट पे रुक के क्या करूँ, मैं यहाँ रुक के कुछ फ़ायदा ही नहीं है अपने लिए। फ़ौरन मैं इमिग्रेशन में चला गया, उसने मेरा वीज़ा भी नहीं पूछा मुझे, उसने पासपोर्ट लिया और पासपोर्ट लेने के बाद कंप्यूटर से जब स्कैन किया तो वो समझ गया कि मुझे ऑनलाइन वीज़ा मिला हुआ है, यानी उनके अपना जो पासपोर्ट नंबर है वो स्कैन करते ही उनके सिस्टम में आ गया कि भाई ये बंदे के पास ऑलरेडी अपने मुल्क का वीज़ा है। फ़ौरन 2 मिनट भी नहीं लगे मुझे बाहर निकलने के लिए, और जब मैं बाहर निकला वहाँ एयरपोर्ट के बाहर टैक्सी वाले खड़े हुए थे, मगर वो बहुत पैसे मांग रहे थे। फिर मैंने देखा कि गवर्नमेंट की बसें खड़ी हुई है, तो बस में मैंने फिर सफ़र किया तो और लोग भी बैठे हुए थे, बहुत सारे दूसरे फॉरेनर्स वगैरह। मैं बोला भाई सिटी सेंटर जो आपका बस स्टैंड है यहाँ का आखिरी जो स्टेशन है वहाँ तक का टिकट दे दो, वहाँ की करेंसी बहुत ज़्यादा लो है, तो वहाँ के 4,500 डोंग का
उसने मुझे एक टिकट दिया जो हमारे इंडियन के हिसाब से जो है 150 रुपये होते हैं। 150 रुपये में उसने जो है शहर के बीचों बीच ले जा के पहुँचाया। जैसे ही हमारी बस रुकी और मैं बस में, क्योंकि मैं इसीलिए मैं बोलता हूँ ना, मैं सामान ज़्यादा रखता नहीं अपने साथ में, वज़न लेके कौन घूमेगा, बड़े बड़े बैग है और उसमें कपड़े हैं और उसके अंदर ये है, मैं अपना एक ही बैग रखता हूँ, वो बैग मेरे पीछे था। जैसे ही मैं उतरा, उसके फौरन बाद में वहाँ पे बहुत सारे जो है वहाँ मोटर बाइक चलती है, जो टैक्सी चलती है, अपने रिक्शे और टैक्सी वाले नहीं हैं वहाँ पे, वहाँ पे मोटरसाइकिल की टैक्सी चलती है। तो एक चाचा फौरन जो है बोले, उन्होंने मेरा बैग ले लिया हाथ में, ये कर दिए चलो टैक्सी के ऊपर। मैं बोला भाई मुझे जो है ना अभी मुझे वापस एयरपोर्ट भी जाना है, यहीं ला के छोड़ना है, लेकिन पूरा दिन तुमने मेरे साथ में रहना, पूरा दिन मुझे पूरा शहर घुमाओ, इस शहर के अंदर जो है जहाँ जहाँ पे भी आप ले जा सकते हैं बता सकते हैं, और यहाँ पे इंडियन रेस्टोरेंट्स वगैरह कहाँ पे है उस हिसाब से पूरा शहर अपने को देखना है, उसका एक रेट तय कर दो। मैं बोला क्या लेंगे तुम? तो वो चाचा ने एक कीमत तय, उन्होंने जो है मेरे से 30,000 मांगे सिर्फ, मुझे बोले कि ये एक सवारी हम कहीं पे भी ले जाना है। मैं बोला 30,000 नहीं, मैं तुमको 3,00,000 दूंगा यहाँ के, लेकिन तुम दिन भर मेरे साथ में रहना। खुश हो गया बेचारा वो भी, और 3,00,000 भी जो है कोई बहुत बड़ी रकम नहीं होती है, मैं क्योंकि मैंने पहले ही पूरा कैलकुलेशन किया था, 1,000 रुपये होते हैं वो, ठीक है ना। मैं बोला 1,000 रुपये देने में क्या हरज है, दूसरे मुल्क में है, अपन अपने मुल्क में तो है नहीं, अगर अपन अपने मुल्क में भी ऑटो कर लेते दिन भर के लिए, भाई रेलवे स्टेशन से पूरा दिन भर घुमाओ, बाद में यहीं ला के छोड़ो, तो उसके भी कम से कम 1,000 रुपये तो हो ही जाते थे, उससे अच्छा है। वो खुश, बहुत खुश हुआ वो। उसके बाद तो उसने जो है मुझे, यानी वो दिल खोल के उसने पूरा शहर पूरा खंगाल डाले, हमने जो है शाम तक, और वापस उसने जहाँ से लेकर गया था मुझे बाद में वहीं लाकर छोड़ दिया। फिर वहाँ से मैं वापस एयरपोर्ट चला गया उसी बस से, जिस बस से आया था वैसी बसें चलती रहती वहाँ पे, वही 4,500 डोंग वाली, 45,000 डोंग वाली। एयरपोर्ट जाने के बाद फिर मैं मेरे एयरलाइन कंपनी के इस पर गया काउंटर पे, फिर मैंने उनसे कहा, मैं बोला भाई मेरी यहाँ से जो है 17 घंटे का मेरा ले ओवर था, और मेरे खाने पीने का क्या है, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। उन्होंने बोले आपके लिए यहाँ रुकने का भी इंतज़ाम है एयरपोर्ट पे, खाने के लिए उन्होंने मुझे $20 के 2 कूपन दिए। मैं बहुत खुश हो गया, मैं बोला मुझे $10 की उम्मीद थी, तुमने 20 दे दिए मुझे। बोले नहीं, ये दोपहर का कूपन है और ये अभी रात का कूपन है। वाह माशाल्लाह, इससे बढ़ के और क्या हो सकता है। उसके बाद में जो है फिर मैं वापस, वो जो दोनों कूपन थे बेहतरीन तरीके से, वहाँ पे बर्गर किंग का एक बड़ा आउटलेट लगा हुआ था, उसके अंदर गए हम, $10 का एकदम बेहतरीन ट्यूना फिश का जो बर्गर है वो, उसके साथ कोल्ड ड्रिंक, उसके साथ आइसक्रीम, उसके साथ में जो है फ्रेंच फ्राइज, मस्त एकदम बेहतरीन तरीके से हमारा खाना हो गया। खाना वाना सारी चीज़ों से फारिग होने के बाद में मैं वहीं पे जो है आराम के लिए भी जगह थी, वहीं पे मैंने अपना आराम वगैरह किया, और आराम करने के बाद में जो है जैसे ही 11:30 बजे हमारी जो अगली फ्लाइट थी, फिर वो अगली फ्लाइट के अंदर हम बैठे, और फिर दूसरे दिन वापस सुबह सुबह फजर के वक्त में फिर हम इंचन साउथ कोरिया के एयरपोर्ट के ऊपर पहुँच गए। अल्हम्दुलिल्लाह एकदम बेहतरीन आरामदेह इत्मीनान बख्श सफ़र रहा। अब यह पूरे सफ़र में एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता दूं, ये सारे एयरपोर्ट्स के ऊपर आपके लिए प्रेयर रूम्स बने हुए हैं, जमात खाने बने हुए हैं, तो आपको कहीं पे भी जो है ना मुसल्ला बिछा के नमाज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। सफ़र की तरतीब बनाओ, मुंबई एयरपोर्ट मेरा सबसे फेवरेट एयरपोर्ट है, वहाँ पर 3 जगह पर जमात खाने हैं। मैं कहीं पे भी मेरा सफ़र रहा ना, मैं बस जमात खाने में जाके वहीं पे लेट जाता हूँ, मुझे बड़ा इत्मीनान लगता है मुंबई एयरपोर्ट के ऊपर। तो हनोई हम पहुँचे, यहाँ से ईशा वगैरह सब कुछ हमने पढ़ लिए थे, और वहाँ पहुँचे तो फजर के पहले पहुँच गए वहाँ पे। वहाँ हमने प्रेयर रूम पता किए, माशाल्लाह इत्मीनान से आराम से वहाँ की नमाज़ें हो गई, और फिर उसके बाद में शहर में थे एक जगह, वहाँ मौका मिल गया तो ज़ोहर असर वहाँ पे हो गई हमारी। फिर वापस एयरपोर्ट पे आए तो मगरिब इशा मैंने एयरपोर्ट पे पढ़ लिया, और फिर तीसरे दिन सुबह सुबह जो है जैसे ही हम सोल एयरपोर्ट के ऊपर पहुँचे तो फजर से पहले वहाँ पहुँच चुके थे। वहाँ पे भी एयरपोर्ट के ऊपर हमारे जो मेज़बान हैं उन लोगों ने हमारा बेहतरीन इंतज़ाम किया था, ताकि जो गाड़ियाँ हैं हम लोगों को, क्योंकि मैं अकेला गेस्ट नहीं था, दुनिया भर से सारे गेस्ट वहाँ पे पहुँच रहे थे, आ रहे थे, तो सबका उनको
इंतज़ाम करना था, तो एयरपोर्ट पे भी उन्होंने टेम्पररी सब लोगों के लिए रखा हुआ था ताकि पहले एयरपोर्ट पे जाते ही थोड़ा आराम हो जाए और फिर वहाँ पे कुछ चाय नाश्ता हो जाए, फिर उसके बाद आप अपना आगे का सफ़र पूरा कर सको। उम्मीद करता हूँ मैं ये सारा वीडियो जिन लोगों ने आखिर तक देखे होंगे, बहुत सारी मुफीद कारआमद बातें आपके काम आएंगी और आपको फ़ायदा होगा इससे। सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होगा जो मैंने वीज़ा के लिए शुरू में बताया, वीज़ा के लिए जब आप अप्लाई कर रहे हो तो पहले टाइम देखो कौन से मुल्क के लिए कितना टाइम है और क्या जो है उनके रूल्स रेगुलेशंस बदले हैं, एक चीज़ तो ये। दूसरी चीज़, जो मुल्कों का वीज़ा ऑनलाइन आपको आसानी से मिल सकता है, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ऑनलाइन भी आप इस तरीके से वीज़ा ले सकते हो। तीसरी चीज़, सस्ते से सस्ती एयरलाइन भी आप फाइंड आउट करके उसमें आराम से अपना सफ़र तय कर सकते हो, अपने सफ़र को इत्मीनान बख्श आप बना सकते हो। अल्लाह हम तमाम को अमल की तौफीक अता फ़रमाएँ। दुआओं की खुसूसी दरख्वास्त है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।